सुबह की सुनहरी रोशनी में समुद्र किनारे हल्की ठंडी हवा बह रही थी। लहरें रेत को धीरे धीरे छूती और सूरज आसमान में मुस्कुरा रहा था। आरव नंगे पैर रेत पर टहल रहा था। उसके कदमों के साथ रेत में गहरी निशानियां बनती जा रही थी। हवा में हल्की नमी थी और लहरों की आवाज दिल को सुकून दे रही थी। अचानक एक गुलाबी स्कार्फ हवा में लहराता हुआ उसकी ओर उड़कर आया। कुछ ही पल बाद एक लड़की मायरा स्कार्फ के पीछे दौड़ती हुई उसकी ओर आई। स्कार्फ आरव के हाथ में आ गया। जैसे ही मायरा उसके सामने रुकी, उनकी नजरें पहली बार मिली। दोनों कुछ पल यूं ही एक दूसरे को देखते रहे। मायरा की हल्की सी मुस्कान ने उस पल को और भी खूबसूरत बना दिया। हवा में उसके बाल लहरा रहे थे और सूरज की किरणें उसके चेहरे पर चमक बिखेर रही थी। अगले ही दिन दोनों उसी जगह फिर मिले। शुरू में उनकी बातचीत हल्की फुल्की थी, लेकिन धीरे धीरे वो एक दूसरे के करीब आने लगे। आरव सीपियां उठाकर मायरा को दिखाता और मायरा फूलों से छोटी छोटी कलाकृतियां बनाती। उनकी हंसी लहरों के साथ गूंजती और समुंदर उस पल का गवाह बन जाता। धीरे धीरे उनके बीच एक प्यारी दोस्ती का बंधन बनने लगा। दिन हफ्तों में बदलने लगे। सुबहें, दोपहरें और शामें अब दोनों के लिए खास हो चुकी थी। आरव मायरा को देखते ही मुस्कुराने लगता और मायरा की आंखों में एक अलग सी चमक आ जाती। एक बारिश भरी शाम को वो दोनों एक ही छोटी सी छतरी के नीचे खड़े थे। बारिश की बूंदों के बीच उनके दिलों में अनकहा प्यार गहराता जा रहा था। लेकिन जिंदगी हमेशा एक जैसी नहीं रहती। मायरा के परिवार को अचानक किसी और शहर जाना पड़ा। बिना कुछ कहे वो चली गई। आरव अकेला रह गया, उसी बीच पर, उसी समुंदर के सामने। वो हर सुबह मायरा का इंतजार करता, लेकिन आती सिर्फ लहरें और मिटा देती रेत पर लिखा उसका नाम मायरा, पर मिटा नहीं सकी उसका प्यार। मायरा को गए अब 3 साल बीत चुके थे। आरव अब एक सफल आर्किटेक्ट बन चुका था, पर उसका दिल उसी किनारे पर अटका था जहां उसने पहली बार मायरा को देखा था। एक दिन उसे उसी बीच पर होने वाले एक रंगीन फेस्टिवल का न्योता मिला। उसने बिना झिझके वहां जाने का फैसला किया। शायद किस्मत फिर से कुछ कहने वाली थी। फेस्टिवल की रोशनी में हंसी और संगीत के बीच अचानक एक जानी पहचानी हंसी गूंजी। आरव ने पीछे मुड़कर देखा। मायरा थी, गुलाबी ड्रेस में, हवा में उड़ते बाल और वही मुस्कान। भीड़ में भी उनकी नजरें एक दूसरे को ढूंढ ही लेती है। वो धीरे धीरे पास आते हैं, जैसे वक्त खुद थम गया हो। वही पुरानी बेंच जिस पर उन्होंने कभी साथ बैठकर बातें की थी, आज फिर उनके बीच थी। मायरा ने आंसू भरी आंखों से सच बताया, वो कभी आरव को भूल नहीं पाई थी। आरव ने उसका हाथ थामा और बस इतना कहा, दिल की बात को समय कभी नहीं मिटा सकता। दोनों की आंखों में आंसू थे, लेकिन इस बार उन आंसुओं में दर्द नहीं, प्यार की मुस्कान थी। रात का आसमान आतिशबाजी से जगमगा रहा था। आरव एक घुटने पर झुक गया और अंगूठी बढ़ाते हुए बोला, क्या तुम जिंदगी भर मेरे साथ रहोगी? मायरा की आंखों में चमक और आंसू साथ थे। उसने हाँ कहा। भीड़ तालियों से गूंज उठी, जैसे समुंदर भी खुशी में लहरें नचा रहा हो। उसी बीच पर फूलों और लाइट से सजी एक खूबसूरत शादी हुई। आरव सफेद सूट में और मायरा गुलाबी लहंगे में मानो जैसे हंसों का जोड़ा लग रहे हो। उन्होंने एक दूसरे की आंखों में वादा किया, साथ निभाने का, हमेशा के लिए। आतिशबाजी, तालियां और खुशियों से भरा वो पल इतिहास बन गया। शादी के बाद दोनों समुद्र किनारे बने अपने नए घर में रहने लगे। शाम को वे हाथों में हाथ डाले बीच पर घूमते, जैसे हर लहर उनकी मोहब्बत का गीत गा रही हो। वो स्कार्फ जिससे उनकी कहानी शुरू हुई थी, अब उनके प्यार का प्रतीक बन चुका था। समुंदर की लहरें उस कहानी को सदा सुनाती रहेंगी, दिल से दिल तक। अगर आपको मेरी यह कहानी पसंद आई हो तो देर किस बात की, कृपया मेरे फेसबुक पेज को तुरंत फॉलो करें और मेरे यूट्यूब चैनल मूवीज लिटिल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मेरे यूट्यूब चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप लिंक को क्लिक कर सीधे मेरे यूट्यूब चैनल पर जा सकते हैं।
हर वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करें और आपकी कीमती राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आपके समर्थन के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तब तक के लिए अच्छे रहें, स्वस्थ रहें और मुस्कुराते रहें। धन्यवाद।